फीवर, बुखार का पेशेंट यूं ही आपके पास आए, जितना ही तेज बुखार हो उसको आपने पैरोजीनम 1 की एक खुराक देनी। पैरोजीनम 1 क्या बुखार 100 पे है या प्लस है 100 है तो ये फौरन उसको बुखार उतार देता है। और दूसरी खुराक आपने देनी है बेलाडोना सीएम और सल्फर 200। ये किसी किस्म का बुखार है, जैसे मौसमी बुखार है, सर गर्म है, पाँव ठंडे है, जिस्म गर्म है, यकीन करो ये एलोपैथी की दवाई से भी ज्यादा रिजल्ट देता है। मैंने आज तक कोई पेशेंट बुखार का ऐसा नहीं है जिसको रेफर किया हो, और इन्हीं मेडिसिन से मैंने कवर किया है। पैरोजीनम 1 है, दूसरी खुराक आपने बेलाडोना सीएम सल्फर 200, फौरन स्किन टू में बुखार उतर जाता है। फिर आपने आगे उसमें ना सिम्टम लेनी है कि आपको प्यास लगती है, मरीज से पूछना है। अगर शदीद किस्म की प्यास लगती है, गिलास पानी ज्यादा पी रहा है, गिलास भर के जब पी रहा है, तो आपने ब्रायोनिया देनी है। अगर वो कह रहा है कि मुझे प्यास कम लगती है, एक घूंट पानी पीता हूं, तो फिर आपने आर्सेनिक देनी है। और इन्हीं अलामात भी बुखार स्किन टू में खत्म हो जाता है। अगर उसके जिस्म के अंदर दर्द है, थकावट हो रही है, तो फिर आपने रिस्टार्ट देनी है, 1 लेके फिर 30 देनी है। ये 4 दवाइयां हैं, इन्हीं से ही बुखार ठीक हो जाता है। और फिर आपने एक सिम्टम लेनी है मरीज से, क्या आपको सुस्ती हो रही है। अक्सर मरीज होते हैं ना, बुखार हो जाता है, लेटा पड़ा है, सुस्त हो जाता है, वीकनेस हो जाती है, असाब कमजोर हो जाते हैं, पट्टे कमजोर हो जाते हैं। फिर उसी दवाई जो हम रास्ते में जिक्र कर रहे थे, जो माइंड की दवाई आपको बताइए मुख्तलिफ डिजीज के ऊपर, जलसीमिया। जलसीमिया में ऐसी दवा है, एक ही अलामत आपने पूछनी है, आपको सुस्ती हो रही है, जिस्म ढीलापन हो रहा है, तो जलसीमियम देने से ये तबीयत ठीक हो जाएगी। अच्छा, उसके बाद आपने एक और सिम्टम लेने, क्या आपके जिस हड्डियों में भी दर्द हो रहा है। अक्सर मरीज कहते हैं कि हमारे हड्डियों में दर्द हो रहा है, तो हड्डियों के दर्दों की एक ही दवा है, वो है यूपटेरियम पर, तो वो देने से ये भी सिम्टम खत्म हो जाएंगे। लेकिन आपने पहले वो पैरोजीनम बेलाडोना तो सल्फर तो आपने लाजमी देनी है, जो फौरन बुखार को ठीक करेगी। मैंने 3 दवाइयों का कॉम्बिनेशन बनाया, वो मिला के मैं अक्सर मरीजों को देता हूँ, क्योंकि ये 3 अलामत उसके अंदर होती है, जैसे बेलाडोना, ब्रायोनिया और जलसीमिया। ये तीनों दवा आप देंगे, उसके अंदर बुखार भी कम होगा, प्यास भी कम होती है, और वीकनेस वगैरह भी होती है। जो छोटे बच्चे हैं उनको आप एबीजी, एकोनेट, बेलाडोना, जलसीमियम, ये 3 दवाइयाँ दें, बार बार दें, उसके बुखार फौरन ठीक हो जाएगा। तो अब लास्ट बार खांसी के लिए लोग परेशान होते हैं, कुछ खांसी, जैसे आप हम इस मौसम में आए हुए हैं तो बॉडी एक्सेप्ट नहीं करती, कहीं गर्मी कहीं सर्दी, आप पैदल चलते हो तो जिस्म हीटअप हो जाता है, फिर ठंडी हवा लगती है तो उससे भी गला खराब हो जाता है। तो वो रिस्टॉक्स और दल का हमारा बेहतरीन दवा है। लेकिन जो आपके पास ड्राई कफ के मरीज आते हैं, आपने ट्यूबर 1 देनी है, दूसरी खुराक आपने हेपासल्फ देनी है, तीसरी आपने स्पंजिया 1 की देनी है। दोस्तों, ये कीमती लफ्ज है, यकीन करें अगर आप प्रैक्टिस में इस्तेमाल करेंगे तो दुआएं देंगे। और एकोनेट, बेला, हेपासल्फ, स्पंजिया 200 बड़ों को और बच्चों को 30 में। ये ड्राई कफ के लिए बेहतरीन मेडिसन है, यही मेडिसन है ड्राई कफ में, फौरन इसको जो ठीक कर देते हैं। और वीट कफ, गलती खांसी, बेसिलिनम 1 के खुराक देनी है, दूसरी खुराक आपने स्टेनम बैटरी देनी है, तीसरी खुराक आपने इंटम डार्ट की देनी है, और इंटम 200 और पुरोलियम ड्राप 200। ये भी मेडिसिन आप सुबह शाम देंगे तो ये बल्कि खांसी इससे ठीक हो जाएगी। और गले की खराश के आजकल बहुत सारे पेशेंट होते हैं, जैसे गले की खराश होती है, 3 दवाइयों का आप कॉम्बिनेशन बना लें, ब्रायोनिया, र्यूमेक्स और मेंथोपेपर। ये 3 दवाइयाँ आप बनाते हैं, जो भी पेशेंट एक ही गोली चुसाएंगे फौरन गले की खराश ठीक होगी। तो तकलीफ के लिए माजरत, आपने मुझे बर्दाश्त किया, तो मेरी कोशिश होती है कि मैं दोस्तों से अपना हेल्प शेयर करूं। जो होम्योपैथी को समझते हैं वो तकलीफ क्या, वो सब कुछ बर्दाश्त करते हैं, दूर दराज भी जाते हैं सीखने के लिए। हम भी पूरे पाकिस्तान में रखना, ये थोड़ा सा एक काविश थी मेरी, आप दोस्तों से शेयर किए, अल्लाह कबूल करे।